जब ये एरोप्लेन 37,000 फीट की ऊंचाई में उड़ रहा था तभी इसके चारों इंजन बंद हो जाते हैं, क्योंकि नीचे एक ज्वालामुखी फटी थी जिसके धुएं इंजन में घुस गए थे, जो इंजन में पिघल कर कांच बन गए थे और उन्होंने ही चारों इंजन के टरबाइन को रोक दिया था, जिसे देखकर लोगों को लगा कि शायद वो लोग ऊपर से ही ऊपर पहुंच जाएंगे। लेकिन जैसे ही एरोप्लेन गिरते गिरते नीचे आ रहा था तो हवा के प्रेशर की वजह से इंजनों से कांच टूट कर निकल गए, जिससे इंजन को दोबारा स्टार्ट करके पैसेंजर्स की जान बचा ली गई।